सबकी नानी दादी समझा समझा के थक गई। नाक में बेटा घी लगा के सोना, पर हमें उनकी एडवाइस बेकार या फिर डिस्गस्टिंग लगती थी। आयुर्वेदा में इस चीज को कई हजारों सालों से समझाया जा रहा है, अपनी नाक में घी लगाना। क्यों? क्योंकि वो लुब्रिकेंट का काम करता है। जितना फ्रिक्शन नाक में कम होगा उतना एयर फ्लो बेटर हो जाएगा और आपकी स्नोरिंग की साउंड रिड्यूस हो सकती है। इसके और कुछ तरीके हैं, सलाइन स्प्रे या फिर लिक्विड पैराफिन लगाना, जो आपके ईएनटी डॉक्टर सजेस्ट करेंगे। ये नेजल लुब्रिकेशन एक सपोर्टिंग फिक्स है, ये खराटों का क्योर बिल्कुल नहीं है। और अपने हस्बैंड और अपने फादर के साथ शेयर जरूर कर देना, बिकॉज आई एम श्योर वो आपकी बात नहीं सुनेंगे। और अगर उनकी नाक टेढ़ी है तो अगले एपिसोड में मैं उसका भी फिक्स बताने वाला हूँ, अभी फॉलो कर लेना।